इमेजिन करो तुम रात के सन्नाटे में अकेले बैठे हो, चारों तरफ सब कुछ एकदम शांत है। अचानक तुम्हें एक अजीब सी आवाज सुनाई देने लगती है, एक धीमी आवाज जैसे दूर कहीं कोई इंजन चल रहा हो। लेकिन परेशानी ये है, तुम्हारे सिवा कोई भी इसे सुन नहीं पा रहा। इसे नाम दिया गया थाउस हम। साल 1990 में अमेरिका के एक छोटे शहर थाउस में बहुत लोगों ने इस अजीब आवाज की शिकायत की। साइंटिस्ट ने भी इन्वेस्टिगेशन किया, लेकिन कोई क्लियर कारण नहीं मिल पाया। कोई कहता है ये मशीन चलने की आवाज है, कोई कहता है दिमाग का कोई गलत सिग्नल है, और कोई कहता है इसके पीछे कोई और बड़ा रहस्य छुपा हुआ है। तो असली सवाल ये है, ये आवाज असल में कहां से आ रही है, या फिर ये सिर्फ हमारे दिमाग का खेल है।